वेलकम टू आवर न्यू व्लॉग में। आज मेरा फर्स्ट व्लॉग है गाइस। आज मैं रिव्यू दूंगा आपको एक स्पीकर का जिसका नाम है बोट पार्टल 390। गाइस ये स्पीकर अच्छा है। ये है आपके अंडर 11,000 में ये आता है आपके पास 160 वोल्ट का। मैंने अभी परचेज किया है कुछ दिनों पहले। ऐसा डब्बा मिलता है आपको इसके साथ और ये इतना बढ़िया है। गाइस देख सकते हैं जैसे कि आप गाइस ये मेरे भाई बहन है। और गाइस अब आपको मैं स्पीकर के बारे में सब डिटेल से देता हूँ। सबसे पहले स्टार्टिंग में आप पे होगा बेस एंड ट्रिबल का, हम 6 बार इसको बढ़ा सकते हैं। फिर होगा माइक के बारे में पूरा, फिर इनको बढ़ाने का कम करने का, फिर एलईडी मोड। एलईडी इसमें बहुत अलग टाइप की होगी। फिर आप एक गाने को बहुत बार रिपीट भी कर सकते हो। फिर आप यहाँ पे मेमोरी कार्ड भी डलवा सकते हो अगर आपको ज़्यादा यूज़ करना होगा। यूएसबी इनपुट भी कर सकते हो आप इसमें। ऑक्स प्लेयर भी बजेगा, टीवी से कनेक्ट भी हो जाएगा आपका। ये गिटारिंग भी होगा, माइक भी हो सकता है। माइक भी होगा, ये हमने चेक करा था, आपको भी चेक कराएंगे गाइस। और यहाँ पे चार्ज का होगा, इससे मेन ही ऑन होता है। और दिस इज़ वॉल्यूम, ठीक है। और यहाँ पे आएगा मोड। मोड में आते हैं नॉर्मल, पॉप, पैप, जैज एंड एक और नाम था। और इसमें आप 2 स्पीकर कनेक्ट कर सकते हो, इसको फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड। और ये है बीटी का ऑप्शन, ठीक है। और फिर हमारे आएगा ईक्यू में। ईक्यू में भी हम और कुछ भी कर सकते हैं और रिकॉर्ड भी कर सकते हैं हम, ठीक है गाइस। ये होगी फ्रंट की बात। और हमें यहाँ से ओपन होता है और ये कुछ ऐसे बोट हेड हमने इस स्पीकर मिलता है। और इसमें होते हैं सबवूफर्स 2 1 विद ये यहाँ पे माइक सब। ये एक यहाँ बोट का आपको बैच मिल जाएगा अच्छा वाला। यहाँ पे सेकंड सबवूफर्स, ठीक है। यहाँ पे इसकी डिस्प्ले आएगी। और अब आपको और दिखाता हूँ इसके बैक साइड से। इसमें आपको ट्रॉली भी मिलेगी। यहाँ पे आपको सपोर्ट होगा इसका चार्जर। ये 6 घंटे से ज़्यादा, मतलब आप भजन चलाओगे डेली का तो आराम से चल जाएगा 2-4 दिन तो फुल चार्ज में। और इसको स्कैन करने के लिए वारंटी कार्ड और इसके बारे में बता रखा है यहाँ पे, बोट पार्टल वगैरह। यहाँ से इसकी हवा आती है, सबको पता है। और इसके यहाँ पे टायर भी हैं, दोनों साइड से इसमें टायर भी मिलेंगे आपको, ट्रॉली विद। ओके गाइस, और आपको ये मैक्सिमिलिटी पड़ जाएगा 11,000 का। इसके ऐसे डब्बे मिले थे हमें और ये नॉर्मली ऐसा है। अब हम आपको इसको बजा के दिखाते हैं। तो गाइस यहाँ से ओपन होता है। अब मैं ओपन करता हूँ गाइस, ऐसा कुछ आता है। फॉर बेटर रिस्पॉन्स यूज हेडफोन्स। यहाँ पे लाइट अलग से भी जल जाएगी, ठीक है। अब मैं आपको कनेक्ट करके दिखाता हूँ। इसमें अलग से ट्यून भी आएगी अभी कनेक्ट होने के बाद। हमारा जैसे हो गया एकदम से ही। हमारी अभी 80% है, 80 ही मिली थी हमें। ओके गाइज, अब हम बनाते हैं इसको। अब हम इसमें गाने चलाते हैं। अभी ज़रा थोड़ी रात हो रही तो मैं आपको 1-2 बार इसकी फुल वॉल्यूम करके दिखाऊंगा वैसे, पर करूँगा ज़रूर। आप जैसे फ़ोन इसको यहाँ पे अटकाने के लिए भी मिलता है आपको फुल्ली सपोर्ट। तो गाइज मैं आपको गाने लगा के दिखाता हूँ। तो गाइज मैं फिर से बोल रहा हूँ, यूज़ हेडफोन फॉर बेटर एक्सपीरियंस। अब मैं गाने लगाता हूँ। इतने में भी है, फुल भी होती है। गाइस अभी मैं काफी कर सकता हूँ। गाइस देखा जैसे कि आपने। और अब जैसे मैं बेस का, जैसे मैं यहाँ पे बता रहा था, यहाँ पे बेस का डिस्प्ले भी आएगी, कम ज़्यादा सब कर सकते हैं इसमें हम। और यहाँ पे ट्रिबल भी मिल जाएगा आपको ऑप्शन में। माइक के बारे में भी हमारा इको 15 हो रखा है। और सेकंड जी करके भी आता है, जी वॉल्यूम, ठीक है गाइज। और हम रिपीट भी करवा सकते हैं इसको, यहाँ से आगे पीछे चेंज हो जाएगा। मोड में आपको मिलेगा ऑक्स मोड एंड ब्लूटूथ मोड। और EQ में पॉप वगैरह सब टाइप के मिल जाएंगे आपको। हमेशा नॉर्मल में बजाना गाइस, तगड़ा बजेगा, ठीक है गाइस।
अब मैं चला के दिखाता हूँ आपको। गाइस आपको कैसा लगा है? हम पे एक टावर स्पीकर भी है, उसका रिव्यू करना है तो आप कमेंट में बताना। वैसे वो भी हम दिखाते हैं आपको ऑनलाइन और इसका रिव्यू देते हैं आपको ऑनलाइन में। गाइस सेकंड गाना यूज करा है। गाना पक्का है रूटीन देख 5 टाइम निकोटीन 4 घंटे वर्कआउट 3 टाइम प्रोटीन चल एडवांस कोई बड़ा बदमाश फिर फेंक देवा घेर मेरे बांध के न प्रोटीन मेरा सारा शहर चले जगह जगह बहर बदमाशी पूरी बड़े रस खेल पे जाएगी या तो रेल में जाएगी ना तो जेल में पवेगी मत खेले मेरी गेला हार खेल में जाएगी या तो रेल में जाएगी ना तो जेल में पवेगी मत खेले मेरी गेला हार खेल में जाएगी या तो रेल में जाएगी ना तो जेल में पवेगी मत खेले मेरी गेला हार खेल में जाएगी करे नहीं काम कोई कदे फर्जी बेटा चलो सीधा चलो मेरी मर्जी देसी आत बच के तू रही है छोरी करते ना वार लिखड़ेगी गलती ना सुनेगा कोई तेरी अर्जी तेरे शहर के बच्चे मुने बोला सरजी हम सुतरी से हूर मेरे गेला चाहे टूर पर तुम भी तुम्हारी मेरी गेल में जाएगी या तो रेल में जाएगी ना तो जेल में पवेगी मत खेला मेरी गेला हर खेल में जाएगी या तो रेल में जाएगी ना तो जेल में पवेगी मत। तो गाइस आपको कैसे लगा है स्पीकर बताना, और अगर टावर स्पीकर का एक्सप्लेनेशन करना है उसके लिए आप कमेंट डालना। आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करना। थैंक यू।